आगे तो इतना चिट्टा है ना, इतना चिट्टा जिस तरह कोयला हो। ओ अल्लाह खैर करेगा, खैर है। अल्फाज खत्म हो गए। अल्फाज तेरा मुंह ही खत्म हो। ये वॉशरूम में नहीं नहाते, महीने बाद नहाते इधर के। गाइस वेलकम टू आवर न्यू व्लॉग। तो आज हम फिर निकल गए थे सारे शपाटर। किधर जा रहे हुए अफाक? बरदान हमारे क्या करने जा रहे? होते देने जा रहे हैं अब आप देखो। और आज में तू किधर जा रहे? तुझे तो स्विंग भी नहीं आती। फिर हम आज निकल गए और आज हम सामने कि हम 2000 रुपए में पूरा मर्दान मलाकंड सवाबी हर चीज घूम के आएंगे। तो देखते हैं आज का हमारा चैलेंज पूरा होता है कि नहीं। दिल्ली वाले कबाब भी हम फिर इधर आ गए थे सर्विस स्टेशन पे, थोड़ी देर के लिए रुके हैं। हमने कहा पानी शानी उठा ले। क्या कर रहे हो? फाकिर तू क्यों रुका है इधर? आकिब तू क्यों रुका है इधर? नहीं समझ गए, यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। हम फिर पहुंच गए थे मर्दान के। अभी मोटरवे से उतरे। अभी आगे चलते हैं, देखते हैं कि क्या सीन है। कबाब शबाब खाए। आकिब की हालत टैट हो गई है। ये इनकी फिल्में सुनाओ, पता नहीं कोई बिजनेस की स्ट्रेटेजी सुना रहे। जैसे बीबी में एडमिशन जो कर दी है ना, ये ना हम चाय चाय के इंतजार कर रहे हैं। इसके बाद में जाएंगे ऊपर, सीधा ऊपर जाएंगे। ओ अल्लाह खैर करेगा, खैर है। पहुंच गए फिर। ठीक है, ये क्रॉस कर रहे हैं। अब एनसीपी चीज़ें मिलेंगी हमें, हैवी हैवी गाड़ियाँ भी देखने को मिलेंगी इधर। और अभी दिल खुश हो जाएगा। भाई हम रास्ता भूल गए थे मलकंड 3 का। 2 घंटे पार होते रहे। फिर अमान को याद आ गया और अभी मुझे याद आ गया, ये सामने वाला ये तो आता था मुझे रास्ता। रुको जरा, सबर करो। जरा आगे तू सही कह रहे हैं। अपाज तू क्या कह रहे हैं? अल्फाज खत्म हो गए। आज तेरा मुंह ही खत्म हो गया। गेट पे पहुंच गए। अभी यहाँ पे मैं आइडेंटिफाई करूंगा माई सेल्फ को। फिर उसके बाद यहाँ पे गेट खोलेंगे। गाइस हम पहुंच गए। ये देखो, ये व्यू है। ठीक है। अरे यार, अब कौन आएगा? मानन आएगा? सोच रहा नहाऊंगा। ये इन दो, ये वॉशरूम में नहीं नहाते, महीने बाद नहाते इधर। पहुंच गया पानी में। कह रहा ठंडा है। ये जिलानी है इस पार्किंग का कार। देख लेते ये लोग क्या कर रहे हैं। गाइस ये देखो, ये एक नाराज हो गया। ये हम दोनों इधर खड़े हुए हैं पानी के अंदर। ठीक है, मैं कहता हूँ एसी की हवा कुछ नहीं है। जो इधर से हवा ले गया ना, उनको फिर ठंडे की हवा ही सिर्फ वो ठंडा कर सकती है, इसके अलावा। ये आप लोग देखो, वो आके सर्दी लग रही है, मैं तो कांप रहा हूँ। ये हमारी हालत है। ये आप लोग देख सकते हो, कपड़े शपड़े देखो सबके। ये हम सिर्फ एक सेकंड के लिए यहाँ पे खड़े हुए थे, ये हालत हो गई है। अभी हम नहाने का भी सोच रहे हैं, लेकिन हम सिर्फ सोच रहे हैं। और वो देखो, वो पूरा दिन से ना जलील हो रहे, गाड़ी कभी इधर गाड़ी कभी उधर। ऊपर से नीचे जा रहे, बड़ा ध्यान से चल रहे। और नीचे जाके आपको व्यू दिखाते कौन सा व्यू है। वो ज्यादा थक गए, नीचे जा रहे। बस हम नीचे जाके दिखाते। वो दो रह के कहते हम थके हुए हैं, हम नहीं जा सकते। हमने कहा चलो हम दोनों तो जा सकते हैं। हम दोनों फिर निकल आए। अब जा रहे हैं। वहाँ कितना रह गया? कहाँ पे है वहाँ? हाँ उधर जाना है। करो प्रेशर चेक करो पानी का। तुम यहाँ पे मैं नहाने जाऊंगा, फिर मैं कहाँ पे मिलूंगा मान? सर्दी लग रही है हमें इधर। ये देखो आप लोग, वो अपाक लोग ऊपर ही रह गए हैं, हम लोग ये नीचे आ गए। अब हम सोचते हैं नीचे कैसे जाएंगे। ये मान इसमें पत्थर फेंक रहे हैं, देख रहे गहराई कितनी है इसकी। तो हम नीचे आ गए। बड़ा वहाँ पे तो हमें गर्मी लग रही है, धूप दोबारा से आ गई है। खैर यहीं पे ब्लॉग को एंड करते हैं। हमारा चैलेंज भी पूरा हुआ 2000 वाला। और 2000 के अंदर हम वहाँ पे घूमे भी है, खाना खाना भी खाया बीच में एक टाइम का। और इंजॉय किया है, मज़ा आया है। नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।